अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग। आज की रेसिपी है मेरी खिचड़ी। इसके लिए मैं क्या करी देखिए, आधा किलो चावल ली और 1 कप मसूर की दाल, इसको भिगा ली। इन दोनों को ऐड करना और अच्छे से धो लेना। अब मैं इसको अच्छे से धो लेती। पैन चढ़ा दी। अब इसमें डालूँगी ऑयल, 1 कप ऑयल। ऑयल अच्छा गर्म होने देंगे। टू टेबल स्पून घी, असली घी। दोनों को अच्छे से गरम करेंगे। देखिए ऑयल गरम हो रहा। इसमें डालूँगी 2 तेज़पत्ता, 3 से 4 लौंग, 3 इलायची, 3 दालचीनी, शाहजीरा। इसको ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनको अच्छे से रोस्ट करेंगे। देखिए अच्छे से रोस्ट हो गया। इसमें डालूँगी 1 मीडियम साइज़ की प्याज। बिस्मिल्लाह। इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे प्याज को अच्छे से। 'गोल्डन ब्राउन तले जा रही। इसमें डालूँगी 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन तल लेंगे प्याज को और अदरक लहसुन को। तीन से 4 हरी मिर्ची, इसको भी ऐड कर देंगे। एक मिनट के लिए इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, प्याज को, अदरक लहसुन को और हरी मिर्ची को। वन टेबल स्पून नमक, एक मिनट के लिए इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे ताकि कच्ची बो और प्याज अच्छे से लाल हो जाना। प्याज और हरी मिर्ची अच्छे से पक गया। इसमें डालूंगी कोथिमीर, पुदीना। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें डालूंगी 1 चमचा हल्दी। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे।
कि चावल को दाल को अच्छे से धो ली मैं। अब मैं इसको राइस कुकर में बना रही हूँ, इलेक्ट्रिक राइस कुकर में बना रही हूँ। देखिए आप लोग, देखिए कुकर में डालूँगी चावल। बिस्मिल्लाह। चावल डाल दी। अब 3 गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। और 1 टेबल स्पून नमक इसमें ऐड कर दे रही हूँ। मसाला बघारी थी ना, ये चावलों में ऐड कर देना। इसको मिक्स कर लेंगे। और पकने के लिए ढक्कन ढाप देंगे। अच्छे से पक रहा है, देखिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट में दम हो जाता है। देखिए आधा किलो टमाटर ली। अब मैं टमाटरों की चटनी बना रही हूँ। इसकी रेसिपी आप लोगों को इससे पहले भी डाली थी, लेकिन अब मैं खिचड़ी बनाई ना, इसके लिए चटनी भी बना रही हूँ। आप लोग देखिए। अब टमाटर की चटनी बना रही हूँ। हो गया, इसमें डाल 1 कप ऑयल। ऑयल गरम हो गया, इसमें डालूंगी 3 लाल मिर्ची, ज़ीरा, राई, 4 लहसुन। इसको अच्छे से ब्राउन कर तल लेंगे। हो गया, उसमें डालूंगी 2 से 3 करिया पत्ता। अब टमाटर ऐड कर दे रही हूँ। दो चमचे मिर्ची, 1 चमचा अदरक लहसुन, 1 चमचा नमक, हाफ टेबल स्पून हल्दी, इसको भी ऐड कर देंगे। अब सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे भून लेना टमाटरों को, और इसको अच्छा गला लेंगे। देख लिए चटनी पक गई और टमाटर भी अच्छे से गल गए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कोथिमीर। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और डिश आउट कर देंगे। आज बनाई मैं खिचड़ी और टमाटर की चटनी, और मैं इसको डिश में निकाल लेती हूँ। देखिए खिचड़ी, इसको डिश आउट कर रही हूँ। अच्छे से तैयार, खुला बन गया, देखिए आप। खिचड़ी और टमाटर की रेसिपी आपको अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।